सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग। तो हमारे पास आ चुका है एक इस टाइप का जो एम्पलीफायर बोर्ड आता है वो। वैसे एम्पलीफायर बोर्ड नहीं, कुछ एक एम्पलीफायर ही है जो रेडियो, ब्लूटूथ और मेमोरी कार्ड और यहाँ पर पेन ड्राइव भी सपोर्ट करने वाला है। तो इसमें दिक्कत आ गई है कि जैसे हम प्लग लगा रहे हैं तो पहले तो इसमें पावर नहीं आ रही। वैसे पहले आ रही थी लेकिन अब से नहीं आ रही थोड़े समय से। लेकिन उसमें पहले एक और दिक्कत थी कि इसका साउंड है वो पूरा का पूरा स्लो आ रहा था। मतलब कि पता ही नहीं चल रहा था कि ये स्टार्ट है कि नहीं। तो पहले मैंने इसको देखा तो यहाँ पर एक वायर था वो थोड़ा लूज हो गया था, तो मैंने लगा दिया तो पावर आने लगी, लेकिन इसका साउंड बिल्कुल ही कम है। मुझे वैसे कान से तो ये सुनने में आ ही नहीं रहा। वैसे इसका स्पीकर था वहाँ पर कान रखा तब थोड़ा सा हमें सुनने में आया। तो फिर हमने सोचा है कि क्या करते हैं, हम इसमें थोड़ा सा चेंजेस करते हैं। मतलब कि सर्किट को चेंज करें या फिर किसी और चीज़ को चेंज कर दें। बट यहाँ पर कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं था। इसलिए हमने देखा तो हमें यहाँ पर मालूम पड़ा कि इसकी जो प्रिंट है वो प्रिंट थोड़ी सी उखड़ सी गई है। इसलिए हमें जो करना है इसको थोड़ा सा सोल्डरिंग। तो जो हमारी आईसी की पिन है, जो 6283 आईसी इसमें यूज़ की हुई है, उसकी सारी की सारी पिन को रीसोल्डर करना है। एक बार गर्म करके मतलब कि थोड़ा सा सोल्डरिंग कर देना उस टाइप से। तो इतना कर देंगे जिससे कि हमारा स्टार्ट हो जाएगा। और एक वायर निकल गया था, इस वायर को मैं फिर से अच्छे से लगा देता हूँ और सोल्डरिंग बिल्कुल अच्छे से कर देंगे जिससे क्या है कि बाद में निकले ही नहीं। तो मैं अभी सारी जगह पर सोल्डरिंग करता हूँ इसकी सारी की सारी पिन पे। तो हाल फिलहाल क्या है, मैं इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर देता हूँ। और रही बात वीडियोस की, तो वीडियोस कुछ ऐसे ही आते रहेंगे, कभी कभार लेट आएंगे, कभी कभार 2-3 दिन के बीच में आ जाएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत टाइम नहीं रहता इसलिए। तो उम्मीद है आपको मेरे सारे वीडियो पसंद आते होंगे। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर नए सब्सक्राइबर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और जो वीडियो है उसको लाइक कर देना और अच्छी से कमेंट भी कर दो। आगे क्या बनाना उसका भी कोई इन्फॉर्मेशन दे दो, मतलब कि कोई हिंट दे दो जिससे क्या आगे में कुछ उस टाइप का टॉपिक हमें मिल जाएगा तो हम उस टाइप का कुछ बना सकेंगे। तो यहाँ पर हाल फिलहाल तो हमारे पास है रिपेयरिंग। तो मैं चेक कर रहा हूँ तो ओके, इसमें साउंड आ रहा है। तो मैं जो इसको पूरा का पूरा पहले पैक कर देता हूँ, उसके बाद में हम इसकी अच्छी से हम टेस्ट लेंगे, ठीक है। तो पहले मैं इसको अच्छे से फिक्स कर देता हूँ जैसे मैंने इसको ओपन किया था। तो वैसे इसमें एक नट नहीं था, मतलब कि एक स्क्रू नहीं था, इसलिए तो हमारे पास 3 स्क्रू है, तो तीनों को फिर से हम मतलब कि कस लेंगे। तो यहाँ पर हमारा एम्पलीफायर पूरा बन के रेडी है। कुछ नहीं था इसमें, जैसे ही क्या है कि बहुत समय से पड़ा रहा है, इसलिए क्या है कि इसमें जो हमारी सोल्डरिंग जो पिन लगी हुई है वो पिन थोड़ी सी जम चुकी है, मतलब उसमें थोड़ा सा जम लग चुका है उस टाइप से। तो यहाँ पर इसको अच्छे से कर दिया। अब इसको टेस्ट करते हैं और मिलते हैं टेस्टिंग के बाद में। FM Tender. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. तो बस आज के वीडियो में कुछ इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।